आज मैं तुम्हें एक नहीं, दो नहीं, 10 ऐसे साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ जिसे पर्सनली मैं भी अपने वीडियोस में यूज करता हूँ और भी बहुत सारे बड़े बड़े क्रिएटर्स इसे अपने वीडियोस में यूज करते हैं। और इन साउंड इफेक्ट को तुम भी अपने किसी भी वीडियो में यूज कर सकते हो बिना किसी कॉपीराइट प्रॉब्लम के। और ये वीडियो मोस्ट डिमांडिंग वीडियो है, तो इसी बात पर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और लो एंजॉय करो।